बाबू को खाना खिलाने के लिए तू अपनी माँ से लड़ गया। बाबू को खाना खिलाने के लिए तू अपनी माँ से लड़ गया। जब उसने धोखा दिया तू सूली पे चढ़ गया। बाबू को खाना खिलाने के लिए तू अपनी माँ से लड़ गया। जब उसने धोखा दिया तू सूली पे चढ़ गया। उस दिन तूने साबित कर दिया तू अपनी माँ का लाल नहीं जोरू का गुलाम है। उस दिन तूने साबित कर दिया तू अपनी माँ का लाल नहीं जोरू का गुलाम है। अरे उखाड़ के फेंक दे उस आशिकी को, जिसने तुझे रात भर सोने नहीं दिया, और कर ले उन माँ बाप की सेवा जिन्होंने आज तक तुझे रोने नहीं दिया। अगला शेर माँ पे ही पढ़ना चाहूंगा मैं कि मैं अपने माँ के पैरों को मंदिर कहता हूँ। मैं अपने माँ के पैरों को मंदिर कहता हूँ। मैं अपने माँ के आंचल को मस्जिद कहता हूँ। और कौन कहता है इस दुनिया में सबसे बड़ा खुदा है? मैं तो अपनी माँ को ही मेरा भगवान कहता हूँ। एक लड़के लोग बहुत बैठे हैं, तो उनकी जो है मोहब्बत, तो उनकी तरफ से मैं एक शायरी बोलना चाहूंगा। जो फर्स्ट मुलाकात पे कोई बोलता है कि हाँ मेरा शायर आया है, या कोई भी है, तो उसी पे बोलूंगा। मेरी आंखों का नूर आया है, मेरी आंखों का नूर आया है, मेरे ख्वाबों का कोई नूर आया है। मेरी आंखों का नूर आया है, मेरे ख्वाबों का कोई नूर आया है। मुझे देखने मेरा बादल आया है, मुझसे मिलने मेरा शायर आया है। अब एक मोहब्बत पे लिखी थी, तारीफ करनी है, तो उसी पे एक शेर लिखा था मोहब्बत की तारीफ पे। तो जब हमने अपनी मोहब्बत का दीदार कराया, तो उस चांद को भी अपनी चांदनी पे शक होने लगा। जब हमने अपनी मोहब्बत का दीदार कराया, तो उस चांद को भी अपनी चांदनी पे शक होने लगा। उन्होंने पलके क्या खोली, उस समुंदर को भी उसका पानी मीठा लगने लगा। जब शराब उनके होठों से लगी, जनाब शराब को भी नशा हो गया। और सुन के मेरी मोहब्बत की दास्तां, चांद इस कदर रूठा चांदनी से कि चांद खुद भी बेवफा हो गया। अगला शेर ये भी मोहब्बत की तारीफ पे एक और शेर है। मैं उसके सामने पूरे बगीचे को मुरझाया गुलाब कहता हूँ। मैं उसके सामने पूरे बगीचे को मुरझाया गुलाब कहता हूँ। जो रूबरू ना हो वो सूरज मेरी मोहब्बत से, तो मैं उसे भी बदनसीब कहता हूँ। और दुनिया की नजर में मेरी वफा कुछ भी ना हो मेरे दोस्त, मगर मैं मेरी वफा को पूरी कायनात कहता हूँ। एक कोई कहते हैं हाँ फेक स्माइल बहुत लोग रखते हैं, तो उसी पे एक शेर लिखा था। तो कहते हैं कि हाँ खुश बहुत लगता है लड़का, क्या राज है। तो उसी पे एक शेर लिखा था कि मैं अपनी आंखों में आंसुओं का समंदर लेकर जीता हूँ। और जहर, अरे जनाब वो तो मैं रोज पीता हूँ। और लोग कहते हैं बड़े खुश लगते हो तुम। अरे लोगों, मैं तुम्हारे लिए ही तो जोकर सी स्माइल लेकर जीता हूँ। उसी के बाद एक हाँ अपनी थी मोहब्बत, कट गया सब कुछ। वो अरुण सर कहते हैं कि कट गया लव, कट गया। वो कटा हुआ लव दिन कैसे कटते थे? उसी दिनों पे ऊपर लिखा था एक शेर। बहुत रात तक रोते थे हम तो सुबह के उजाले में सोते थे। बहुत रात तक रोते थे हम तो सुबह के उजाले में सोते थे। मेरे आंखों में आंसुओं का वो बादल था, मैं तेरे इश्क में पूरा पागल था। उसके बाद एक हाँ बेवफाई पे आ जाते हैं। अब एक दो शेर, वफा की तारीफ बहुत हो गई। तो वफा के तराजू में तेरी वफा 1 ग्राम भी ना निकली। अब तो रूबरू होकर कह दे मैं बेवफा हूं। तेरी कसम तेरी बेवफाई मशहूर कर दूंगा दुनिया जहां में। और इस पागल का तो छोड़, इन दीवारों से भी तेरी बेवफाई के नज्म ना पढ़वा लिए, तो इस कलम की कसम मैं लिखना ही छोड़ दूंगा। उसके बाद एक आखिरी शेर पढ़ने के बाद अपनी जगह लेना चाहूंगा। एक इंडियन रेप्स जो रेप्स करते हैं उनको मैसेज देना चाहता हूँ। आप कोई ऐसा मत सोचना कि मेरे ऊपर है। जो उसी पे लिखा था कि उस मासूम सी गुड़िया को नोचने से पहले क्या तू अपनी बहन को नोच आया था क्या? और क्या कहा मर्दानगी के खातिर? क्या तू अपनी माँ को अपनी मर्दानगी दिखा के आया था क्या? उस मासूम सी गुड़िया को नोचने से पहले क्या तू अपनी बहन को नोच आया था क्या? और क्या कहा मर्दानगी के खातिर? क्या तू अपनी माँ को अपनी पहली मर्दानगी दिखा के आया था क्या? उस मासूम सी गुड़िया पर जो बीती है वो तेरी बहन पर बीतती, तू सह पाता क्या? और कितने दर्द से तेरी बहन गुजरी है ये दुनिया को कह पाता क्या? और किस बात का इल्म ये शेर पढ़ के मैं शायर ना बन पाया, मगर ये शेर सुन के अपने बहन के सामने लाडला वीरा बनकर जाऊंगा। और तुम पूछते रहना तुम्हारी पत्थर को मूर्तियों को, मैं तो अपने माँ बाप के पैरों को पूछ के जन्नत जाऊंगा।